जाओ बेटा, अगर तुम्हें माता रानी पर थोड़ा सा भी भरोसा है तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो पूरा देखो। एक दिन एक प्यारी सी बिल्ली नदी के किनारे मछली पकड़ने गई। तभी उसने देखा कि एक छोटा सा चूहा पास ही बैठा बारिश में भीग रहा था। चूहे को ठंड लग रही थी। बिल्ली को उस पर दया आ गई। उसने अपनी साइकिल पर चूहे को बैठाया और उसे अपने घर ले गई। घर पहुंचकर बिल्ली ने चूहे को गर्म कपड़े दिए और उसके लिए गर्मा गर्म सूप बनाने चली गई। सूप पीते ही चूहे को गर्मी मिली और वह ठीक हो गया। चूहे ने मुस्कुराते हुए बिल्ली को तो धन्यवाद दिया। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। अब वे अक्सर साथ घूमने जाते। बिल्ली अपनी साइकिल पर चूहे को बैठाकर पूरे शहर की सैर कराती। उनकी दोस्ती गहरी हो गई और वे हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखने लगे।